Hello everyone, this class is presented to you by Didymia IAS. In this class, we will be covering Chapter 5 of Class 11 NCERT Indian Constitution at Work. So first of all, let's have a look at the index of this book. And in total, there are 10 chapters and today we will be covering Chapter 5, Legislature. So after reading this chapter, you would know the importance of the legislature, the functions and powers of the Parliament of India, the lawmaking procedure, how the Parliament controls the executive, and how the Parliament regulates itself. So basically in this chapter, we will be learning about the Parliament or the legislature. We will be learning about the functions and powers of the Parliament of India, and also we will be learning about how the Parliament controls the executive, and also how the Parliament regulates itself. So basically in this chapter, we will be covering all these topics. So first of all, in the previous chapter, we discussed that there are three organs of the government, or there are three arms of the government, which are legislature, executive and judiciary. So in the previous chapter, we have covered executive. We discussed that legislature, it makes the laws, executive, it implements the laws, and judiciary, it interprets the laws. So we have already discussed executive and today we will be covering legislature. So first of all, legislature, it is at the central level, and we have legislature at the state level also. So the legislature at the central level is also called parliament. So legislature at the central level can either be called national legislature, or it can either be called parliament. And legislature at the state level is called state legislature. So legislature at the central level is called parliament, and legislature at the state level is called state legislature. Now in India, we have a bicameral legislature. Bi means two. So basically by the term bicameral legislature, we mean that there are two houses of the parliament. So that means the central legislature or the national legislature or the parliament, it is bicameral. That means it has two houses. So the two houses are Lok Sabha and Rajya Sabha. Now Lok Sabha, it is also called House of People, and Rajya Sabha, it is also called Council of States. Similarly, at the state level, we have 29 states in our country, and from those 29 states, only 7 states have a bicameral legislature, and rest of the states, they have only one house. So the states which have only one house, that house is called Legislative Assembly. And the states which have two houses, the first house is Legislative Assembly and the second house is Legislative Council. So this way, there is bicameral, we have a bicameral parliament, but at the state level, only 7 states, they have a bicameral legislature. Now, the 7 states which have a bicameral legislature are Andhra Pradesh, Bihar, Jammu and Kashmir, Karnataka, Maharashtra, Telangana, and Uttar Pradesh. So these are the 7 states. Now you will have to remember the names of these 7 states, because sometimes you get a direct question, or sometimes you can get a statement in any question. So kindly remember the name of these 7 states: Andhra Pradesh, Bihar, Jammu and Kashmir, Karnataka, Maharashtra, Telangana, and Uttar Pradesh. These 7 states, they have a bicameral legislature. That means they have two houses, Legislative Assembly as well as a Legislative Council. Now this is the image showing the dark orange one. It shows all the states that have a bicameral legislature. Now first we will be talking about Rajya Sabha. We have already covered that the Indian Parliament, it is bicameral in legislature. There are two houses, Lok Sabha and Rajya Sabha. And first we will be covering Rajya Sabha. So Rajya Sabha, we know the term Rajya means states. That is why Rajya Sabha is also called Council of States.
दिस इज बिकॉज राज्यसभा इट प्रोटेक्ट्स द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट्स द 29 स्टेट्स ऑफ आर कंट्री देयर इंटरेस्ट इज प्रोटेक्टेड बाय द राज्यसभा. सो बेसिकली एट द सेंट्रल लेजिस्लेचर और एट द नेशनल लेजिस्लेचर द स्टेट्स देयर इंटरेस्ट आर प्रोटेक्टेड बाय द काउंसिल ऑफ स्टेट्स और बाय द राज्यसभा. सो दिस हाउस इट रिप्रेजेंट्स द स्टेट्स ऑफ इंडिया. Now, how are the members of Rajya Sabha elected? So, the Rajya Sabha, its elections are held indirectly. That means they are not elected by us. Citizens do not elect the members of Rajya Sabha. In fact, we elect our MLAs and MLAs in turn elect the members of the Rajya Sabha. So, we have already covered Parliament. Parliament is the central legislature. So, पार्लियामेंट के मेंबर्स विल बी मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट MPs. सो नाउ यू अंडरस्टैंड हु आर MPs. दे आर मेंबर्स ऑफ द नेशनल लेजिस्लेचर और दे आर मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट. सिमिलरली वी सेड स्टेट लेजिस्लेचर देयर इज द हाउस इज लेजिस्लेटिव असेंबलीज. सो द मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज आर मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज और एज वी कॉल देम एज MLAs. सो Since this class is for beginners, so that is why I am telling you that there are MPs and there are MLAs. Some students, they get confused in this as well. So, I have cleared you. So, MPs, they are the members of the national legislature or the parliament, and MLAs, they are the members of the state legislature. Now, जो MLAs होते हैं, हर state के जो MLAs होते हैं, ठीक है? तो MLAs को हम लोग elect करते हैं, right? अब वो जो MLAs होते हैं वो आगे इलेक्ट करते हैं राज्यसभा के मेंबर्स को. सो दिस वे द इलेक्शंस ऑफ राज्यसभा आर हेल्ड. नाउ राज्यसभा की कितनी स्ट्रेंथ है? 245. फ्रॉम दैट 12 मेंबर्स दे आर नॉमिनेटेड एंड रेस्ट दे आर इनडायरेक्टली इलेक्टेड बाय द MLAs. अब होता ये है कि उस 245 में से हर स्टेट का कुछ कोटा है. दैट मीन्स जैसे पंजाब की राज्यसभा में कितनी सीट्स हैं? 7. उत्तर प्रदेश की कितनी सीट्स हैं? आई गेस अराउंड 31. सिक्किम की कितनी सीट्स हैं? 1. तो पंजाब की 7 सीट्स हैं, तो पंजाब के जो MLAs हैं वो अपने वो 7 जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको इलेक्ट करेंगे. जितने यूपी की सीट्स हैं तो यूपी के MLAs उनको इलेक्ट करेंगे एंड सिमिलरली ऑफ सिक्किम. सो दिस वे हर स्टेट का कुछ कोटा है. वो जो राज्यसभा की 245 सीट्स हैं, हर स्टेट का उसमें से कुछ कुछ कोटा है. जैसे पंजाब की 7, यूपी की 31 और सिक्किम की 1, ऐसे ही. अब ये जो कोटा है इट इज़ डिपेंडेंट ऑन द पॉपुलेशन ऑफ द स्टेट्स. नाउ सिंस यूपी इट हैज़ अ लॉट ऑफ पॉपुलेशन, दैट इज़ व्हाई इट हैज़ मोर मेंबर्स. पंजाब हैज़ रिलेटिवली लेस पॉपुलेशन एज कम्पेयर टू यूपी, दैट इज़ वाई पंजाब हैज़ लेस मेंबर्स. एंड सिक्किम इट हैज़ अ वेरी लेस पॉपुलेशन, दैट इज़ वाई इट हैज़ ओनली 1 मेंबर. सो दिस वे राज्यसभा की जो सीट्स हैं उनका जो कोटा है, दिस वे इट इज़ डिवाइडेड बिटवीन द स्टेट्स एंड उनके जो मेंबर्स हैं उनको कौन इलेक्ट करता है? जो स्टेट के MLAs हैं दे इलेक्ट देयर मेंबर्स ऑफ द देयर रिप्रेजेंटेटिव्स टू द राज्यसभा. सो रेजिडेंट्स ऑफ द स्टेट इलेक्ट मेंबर्स टू स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली. वी इलेक्ट MLAs एंड द इलेक्टेड MLAs इन टर्न इलेक्ट द मेंबर्स ऑफ राज्यसभा. Now, the number of members to be elected from each state has been fixed by the 4th schedule of the constitution. अब हमारा जो constitution है उसमें 12 schedules हैं, right? This we will study in the other upcoming classes. तो किसी schedule में जैसे हमारे 29 states के बारे में mentioned है, किसी state में salaries के बारे में mentioned है, तो similarly जो 4th schedule है उसमें ये मेंशन्ड है कि कौन से स्टेट की कितनी सीट्स हैं राज्यसभा में. सो काइंडली रिमेंबर दिस दैट 4th शेड्यूल. मेनी टाइम्स डायरेक्ट क्वेश्चन इज आस्क्ड, तो प्लीज़ रिमेंबर जो 4th शेड्यूल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, इट मेंशन्स अबाउट द सीट्स दैट हैज़ बीन अलॉटेड टू ईच स्टेट इन द राज्यसभा.
सो दिस इज़ फोर्थ शेड्यूल. सो जिन जिस स्टेट्स की ज़्यादा पॉपुलेशन है उनके ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव्स हैं. सो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया. यूपी के ज़्यादा मेंबर्स हैं क्योंकि उनकी ज़्यादा पॉपुलेशन है, एंड सिक्किम के कम मेंबर्स हैं, कम पॉपुलेशन है, इसीलिए उनकी सिर्फ एक सीट है इन द राज्यसभा. अब ये जो राज्यसभा के मेंबर्स होते हैं उनकी टर्म कितनी होती है? 6 ईयर्स की. एंड इनके री इलेक्शन भी हो सकते हैं, दे कैन बी इलेक्टेड अगेन. सो बेसिकली राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं उनकी कितनी टर्म होती है? 6 ईयर्स. नाउ अगर लोकसभा का देखा जाए तो जैसे अभी बीजेपी है राइट, तो 5 साल की टर्म है उनकी, 5 ईयर्स. 5 ईयर्स के बाद दोबारा इलेक्शंस होंगे, सारे लोग दे विल हैव टू लीव एंड दे विल गेट री इलेक्टेड. दोबारा इलेक्शंस होंगे पूरे के पूरे एमपीज के, पूरे के पूरे मेंबर्स ऑफ लोकसभा के. बट इन केस ऑफ राज्यसभा ऐसा नहीं होता कि पूरे सबके दोबारा इलेक्शंस होंगे. नो, दिस इज़ नॉट इन द केस ऑफ राज्यसभा. राज्यसभा में ये होता है कि कुछ मेंबर्स रिटायर होते हैं और कुछ इलेक्ट होते हैं. सो दैट मीन्स राज्यसभा किसी भी टाइम पे पूरी तरह डिसॉल्व नहीं होता. इट इज़ अ परमानेंट हाउस क्योंकि उनके सबके इलेक्शंस एक साथ नहीं होते. उनकी सबकी जो टर्म है वो एक ही टाइम पे ख़त्म नहीं होती. हर 2 साल बाद जो 1/3 मेंबर्स होते हैं राज्यसभा की, जो जितनी सीट्स हैं जितने मेंबर्स हैं उसके जो 1/3 मेंबर्स हैं वो 2 साल बाद रिटायर होते जाते हैं और उनके इलेक्शंस होते रहते हैं. सो दैट मीन्स पूरी तरह कभी भी राज्यसभा डिसॉल्व नहीं होएगा, हमेशा उसमें मेंबर्स होएंगे. सो राज्यसभा इज़ अ परमानेंट हाउस एज कंपेयर टू लोकसभा. सो ऑल द मेंबर्स ऑफ राज्यसभा डू नॉट कंप्लीट देयर टर्म्स एट द सेम टाइम. एवरी 2 ईयर्स 1/3 मेंबर्स ऑफ राज्यसभा, ये भी याद रखना है, डायरेक्ट स्टेटमेंट इज आस्क्ड मेनी टाइम्स. सो हर 2 साल बाद जो 1/3 मेंबर्स हैं दे कंप्लीट देयर टर्म एंड इलेक्शंस आर हेल्ड फॉर दोज 1/3 सीट्स ओनली. Thus, the Rajya Sabha is never fully dissolved, therefore it is called the permanent house of the parliament. So, is Lok Sabha or Rajya Sabha the permanent house of the parliament? The answer is Rajya Sabha. It is the permanent house of the parliament. क्योंकि उनके जो सारे मेंबर्स हैं उनके एक साथ इलेक्शंस नहीं होते, सिर्फ 1/3 मेंबर्स रिटायर होते हैं 2 साल बाद और सिर्फ उन 1/3 के इलेक्शंस होते हैं. The advantage of this arrangement is that even when the Lok Sabha is dissolved and elections are yet to take place, the meeting of the Rajya Sabha can be called and urgent business can be conducted. So basically इसका ये फ़ायदा है कि क्योंकि लोकसभा कभी भी डिसॉल्व हो सकती है, अगर आज बीजेपी की मेजॉरिटी नहीं रहती है लोकसभा में तो लोकसभा PM will have to resign and cabinet will have to resign, all the council of ministers will have to resign. So इस ऐसी urgency के time पे राज्यसभा is always there to take care of any urgent business that needs to be conducted. Now apart from the elected members, Rajya Sabha also has 12 nominated members. तो जैसे मैंने पहले refer किया, there are 245 members and उसमें से 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं. उनको कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट. तो जो प्रेसिडेंट है वो 12 मेंबर्स को नॉमिनेट करते हैं. और ये कौन मेंबर्स होते हैं? ये वो मेंबर्स होते हैं हु हैव मेड देयर मार्क इन द फील्ड्स ऑफ लिटरेचर, साइंस, आर्ट एंड सोशल सर्विस. तो इन फील्ड्स में किसी ने अगर कुछ अच्छा काम किया है, दे आर नॉमिनेटेड बाय द प्रेसिडेंट. एंड कितने मेंबर्स? 12 मेंबर्स, दे आर नॉमिनेटेड बाय द प्रेसिडेंट. जैसे कि सचिन तेंदुलकर, रेखा, ये सारे नॉमिनेटेड मेंबर्स थे राज्यसभा के. ये जो फील्ड्स हैं लिटरेचर, साइंस, ये भी आपको याद रखना है. मेनी टाइम्स अ क्वेश्चन इज आस्क्ड फ्रॉम दिस ऑल्सो. सो दिस वॉज ऑल अबाउट राज्यसभा. वी हैव डिस्कस्ड हाउ इट इज़ अ परमानेंट हाउस, कैसे उनके इलेक्शंस होते हैं, एंड देर आर नॉमिनेटेड मेंबर्स इन द राज्यसभा एज वेल. अब राज्यसभा के जो वाइस प्रेजिडेंट, उनके जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है राज्यसभा के, वो हमने ऑलरेडी पिछले चैप्टर में कवर किया है अबाउट द वाइस प्रेजिडेंट. सो नाउ वी विल टॉक अबाउट लोकसभा. अब लोकसभा के जो इलेक्शंस हैं वो क्या होते हैं? डायरेक्टली होते हैं उनके इलेक्शंस, बिकॉज वी इलेक्ट द मेंबर्स ऑफ लोकसभा. सिमिलरली जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं उनके भी डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं. हम लोग MPs को भी इलेक्ट करते हैं एंड वी इवन इलेक्ट द MLAs. सो
इनके जो इलेक्शंस है वो डायरेक्टली होते हैं. सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दिस इन द प्रीवियस चैप्टर, बट वंस अगेन आई विल डिस्कस दिस. तो लोकसभा में कितनी सीट्स हैं? 543, राइट. तो हमारा जो पूरा कंट्री है उसको कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया गया है. 543, ये नहीं है कि पंजाब एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है या फिर पंजाब में बठिंडा है वो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है. नो, हर कुछ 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 एरियाज़ को जिनकी पॉपुलेशन सेम बन जाती है उनको कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बनाया गया है. सो नाउ योर टास्क इज़ कि आप देखो कि आप जहाँ पे रहते हो वो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है या फिर आपका जो टाउन है, आपका जो सिटी है वो कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंडर आता है. सो इसी तरह से जो पूरा हमारा कंट्री है उसको 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया गया है. बेसिकली कुछ कुछ एरियाज़ को 543 एरियाज़ बनाए गए हैं और उन एरियाज़ में इक्वल पॉपुलेशन है. तो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में से अ पर्सन स्टैंड्स फॉर बिकमिंग दी एमपी एंड उनके हम इलेक्शंस, हम उनको इलेक्ट करते हैं. हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में से एक जो मेंबर है वो खड़े होते हैं एंड वी इलेक्ट देम. तो इसी तरीके से उन 543 जो सीट्स हैं लोकसभा में, उसमें से जो पार्टी की मेजॉरिटी होएगी, मेजॉरिटी कितनी बनती है? अराउंड 273 सीट्स. तो जो पार्टी की 273 सीट्स होंगी उनकी मेजॉरिटी होएगी लोकसभा में और वही पार्टी अपना प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट करेंगे. सो करंटली बीजेपी की मेजॉरिटी है लोकसभा में, उनकी अराउंड 280 मोर देन 280 सीट्स हैं. इसीलिए उन्होंने अपना प्राइम मिनिस्टर बनाया मोदी जी को एंड मोदी जी ने अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनाए, अरुण जेटली, निर्मला सीतारमन, अमित शाह. तो ऐसे करके उन्होंने अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनाए और वो कौन सा पार्ट बन जाते हैं? एग्जीक्यूटिव का. सो बेसिकली लोकसभा में किसी भी पार्टी की मेजॉरिटी आई, ठीक है, उस पार्टी ने अपना प्राइम मिनिस्टर चूज़ किया और वो प्राइम मिनिस्टर आ गए, एग्जीक्यूटिव का पार्ट बन गए. तो इधर लोकसभा है, ठीक है, 543 मेंबर्स बैठे हैं, उसमें जिसकी मेजॉरिटी है उन्होंने अपना प्राइम मिनिस्टर बना लिया, प्राइम मिनिस्टर ने अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स चूज़ कर लिए और वो क्या बन गया? हमारा एग्जीक्यूटिव. सो बेसिकली जो एग्जीक्यूटिव है वो लोकसभा से ही निकल के आता है, इसीलिए वी से दैट द एग्जीक्यूटिव इज़ रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा. क्योंकि एग्जीक्यूटिव तभी फॉर्म हुआ है क्योंकि उनकी लोकसभा में मेजॉरिटी है. नाउ इन केस मोदी के जो 280 मेंबर्स हैं बीजेपी के, अब वो डिसाइड कर लें दैट नो वी डोंट वांट टू बी विद बीजेपी सपोज, राइट, तो वो अपनी सपोर्ट वापस ले लेंगे, राइट. तो ऐसे केस में अगर मोदी के मेंबर्स कम रह जाते हैं, लेस देन द मेजॉरिटी और लेस देन 272, इन दैट केस मोदी विल हैव टू रिज़ाइन. सो इसीलिए एग्जीक्यूटिव इज़ रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा, क्योंकि वो इसीलिए अपनी एग्जीक्यूटिव बना, इसीलिए वो प्राइम मिनिस्टर हैं, इसीलिए वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, क्योंकि उनकी मेजॉरिटी है लोकसभा में. इन केस उनकी मेजॉरिटी नहीं रहती है, दे विल हैव टू रिज़ाइन. अगर लोकसभा को ऐसा लगता है कि मोदी की मेजॉरिटी नहीं है, बहुत लोग हैं जो उनके साथ फ़िलहाल नहीं है, तो लोकसभा एक नो कॉन्फिडेंस मोशन पास कर सकते हैं अगेंस्ट द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और द प्राइम मिनिस्टर. एंड इन केस दैट नो कॉन्फिडेंस मोशन इज़ पास्ड, इन दैट केस मोदी एंड हिज काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स विल हैव टू रिजाइन. सो दिस वे इट वर्क्स. लोकसभा इज रिस्पॉन्सिबल टू दी एग्जीक्यूटिव. हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था देयर इज़ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी. ये जो मोदी हैं उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, दे आर कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू द लोकसभा, क्योंकि वो है ही इसलिए क्योंकि उनकी मेजॉरिटी है लोकसभा में. सो दिस हाउ दिस सिस्टम वर्क्स. लोकसभा में मेजॉरिटी, यू हैव योर गवर्नमेंट. इन केस दिस मेजॉरिटी इज लॉस्ट, देन यू कैन नॉट फॉर्म योर गवर्नमेंट, यू विल हैव टू रिजाइन. उस केस में दोबारा इलेक्शंस होंगे. सो दिस इज हाउ इट वर्क्स. नाउ यू मस्ट बी थिंकिंग, इन केस अगर एक ही पार्टी को 272 सीट्स नहीं मिलती हैं, वॉट हैपन्स इन दैट केस? सो ऐसे केस में क्या होता है कि कुछ पार्टीज़ कोएलिजन बना लेती है, बीजेपी कुछ दूसरी में अकाली दल के मेंबर्स को लेके, तो ऐसे करके कोएलिजन बनती है. बेसिकली दो तीन पार्टीज़ वो मिलके अपनी जो मेजॉरिटी है वो फॉर्म कर लेती है, वो दिखाती है कि यस हम तीनों ने मिलके हम मिल गए हैं, हमने अपना कोएलिजन बना लिया है एंड नाउ वी हैव 280 और 272 प्लस सीट्स एंड इन दैट वे दे फॉर्म द गवर्नमेंट. सो दिस इज़ हाउ इट वर्क्स.
For the purpose of election, the entire country is divided into territorial constituencies of roughly equal population. One representative is elected from each constituency through universal adult suffrage. We have covered this in the last chapter. Any citizen who is above the age of 18 years, he can elect. This is universal adult suffrage. He can vote, where the value of vote of every individual would be equal to another. Now, at present, there are 543 constituencies. The Lok Sabha is elected for a period of 5 years. Or Rajya Sabha ke case mein kitne the? 6 years. The Lok Sabha can be dissolved if no party or coalition can form the government. Dissolve ka matlab hota hai ki bas khatam ho gaya, dissolve ho gaye sare, kyunki unki majority nahi hai. Or if the Prime Minister advises the President to dissolve the Lok Sabha and hold fresh elections. अब अगर मोदी को पता है कि उनकी majority नहीं रही Lok Sabha में, तो वो खुद भी President को advise कर सकते हैं that dissolve the Lok Sabha, ख़त्म कर दो Lok Sabha को और fresh elections करवाओ.